हाल चाल है। उम्मीद है आप सब ठीक ही होंगे। तो इतना बड़ा ये है मेरा गिफ्ट। मेरी हैप्पी बर्थडे है परसों, लेकिन गिफ्ट मुझे आज मिल गया। तो ये छैना ने दिया है, तो इसको अब अनबॉक्स करते हैं। अच्छा दी, लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ कर दें। चले फिर यहाँ से इसको करते ही। यहाँ पे टेप लगी हुई है, 2 मिनट में तोड़ता हूँ। ये टेप उतर नहीं रहेगा सब। देख लो ये ओपन हो गया है। मॉन्स्टर ट्रक रिमोट कंट्रोल वाली कार। चलो अब इसको अनबॉक्स करते हैं। इतना बड़ा रैपर अनबॉक्स किया, अब इसको अनबॉक्स करते हैं। इसको खोल दिया है, यहाँ से इसको ऊपर हो जाएगा। यहाँ पर टेप लगी मेरे पास। तो इसको भी उतारते हैं। उतर गई, सारी उतर गई, ये सारी उतर गई। वाओ, ओह माय गॉड, ये क्या चीज है। अब इसको नीचे से करते हैं। अच्छा आधी खुली हुई है, यहाँ से इसको धक्के मारते हैं, निकल गई। ये बाहर फंस गई है, तो बस इसको साइड पे रखते हैं। ओह माय गॉड, इसके व्हील देखें। हाँ जी, तो ये आप इतनी बड़ी मॉन्स्टर ट्रक देख सकते हैं। ये देखिए व्हील्स इसके, और साथ में ये है इसकी केबल जिससे होगी चार्ज। इसको यहाँ पे रखते हैं। ये है इसका रिमोट। अब इसको यहाँ से बटन है, इसको यहाँ से ऐसे ऑन कर दिया। अब इसको भाई अच्छी है। दो हाँ जी, तो भाई आपने गाड़ी देख ली, आरसी स्पीड क्लाइंबिंग, और ये इसका ये नाम है। वैसे इसका रियल में कुछ और नाम है। तो चलिए ठीक है, अल्लाह हाफिज़। 2 मिनट लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ कर दें। चलिए ठीक है, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टाटा, गुड बाय।